नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल RAS एजुकेशन पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में LD से जुड़े बेहद महत्वपूर्ण अपडेट पर बात करने वाले हैं। जी हाँ, आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए आप तैयार हो जाएं, क्योंकि आपके टाइपिंग टेस्ट की गाइडलाइन है वो इसी महीने में जारी होने वाली है और उम्मीद करते हैं कि जुलाई और अगस्त में आपका टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाएगा। ठीक है, अधीनस्थ बोर्ड है, इनकी तैयारियों में लगा हुआ है। और इसी बीच आपके जी राजस्थान न्यूज़ का ट्वीट आया है, वो हम ट्वीट देखते हैं किस ट्वीट में क्या लिखा हुआ है। ठीक है, और अगर आप इस चैनल पर पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बराबर ही बने बेल आइकन को दबा दें। आपको इस चैनल के माध्यम से निश्चित ही मदद मिलने वाली है। तो आज का ये ट्वीट है जो आपके सामने है, ये बहुत कुछ कहने जा रहा है। आप आज धीरे धीरे पढ़ेंगे और इस पूरी विस्तृत सी देखेंगे। ठीक है, तो आपके सामने जैसा कि है LDC में कितने पेंच। ठीक है, पेंच दर पेंच हर और कदम कर कदम उलझती सुलझती LDC पदों की भर्ती अब आखिरी पड़ाव में। यानी LDC जो काफ़ी अगस्त में इसके एग्ज़ाम हुए और वापस अगस्त आने वाला है ना, तो करीब 12 महीने तक इस वैकेंसी में 12 अगस्त को एग्ज़ाम शुरू हुए थे और वापस अगस्त आने वाला एक महीने बाद में इस भर्ती ने कुल 12 महीनों में उलझते सुलझते आखिर में यह अंतिम पड़ाव में पहुंचने वाली है, यानी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। अब बात क्या थी, भर्ती के रुकने का कारण क्या था? वो था EWS और MBC था। तो EWS और MBC पर सरकारी स्तर पर अंतिम निर्णय हो चुका है। अशोक गहलोत ने इसकी अनुमति दे दी है। अब इस भर्ती में कोई रोड़ा उत्पन्न नहीं होने वाला है। उम्मीद की जा सकती है कि इस महीने के अंत तक टाइपिंग की गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। यानी जून महीना है, इस जून महीने के अंतिम दिनों में इसकी गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। जुलाई अगस्त में आपका टाइपिंग टेस्ट ले लिया जा सकता है। और चयनित बेरोजगारों के लिए दिन बहुरे। अब जो चयनित बेरोजगार जिसका सिलेक्शन भाई इसके टाइपिंग टेस्ट के लिए हो चुका है, उनके लिए अच्छे दिन आने वाले हैं। ठीक है, ये थी न्यूज़ जो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।